हेलो दोस्तों, हम आज आपके लिए एक नया अनबॉक्सिंग वीडियो लाए हैं जिसमें दोस्तों वायरलेस माउस है, वो भी फ्लिपकार्ट स्मार्ट बाई का। तो दोस्तों आइए इसे ओपन करते हैं और देखते हैं क्या निकलता है। Unitech Rajat. सब्सक्राइब करें हमारे चैनल यूनिटेक रजत को और प्रेस करें बेल वाला बटन, जिससे आपको हमारी सारी नोटिफिकेशन मिलती रहेंगी। तो आइए दोस्तों इसे खोलते हैं और देखते हैं कैसा हमारा वायरलेस माउस निकलता है। दोस्तों ये काफ़ी सस्ता भी है और बढ़िया भी है। अभी दोस्तों मैं इसे चला भी चुका हूँ, तो देखते हैं आपको। दोस्तों इसमें आप देख रहे हैं बॉक्स बिल्कुल ही सिंपल है, क्योंकि फ्लिपकार्ट वाले कहते हैं कि भाई प्रोडक्ट बढ़िया दो, डब्बे में क्या है। तो दोस्तों आपने देख रखा है इसमें ये इनवाइस है, और दोस्तों इसमें ये इसके साथ में ये बॉक्स है, बॉक्स में लिखा हुआ है इसमें। तो दोस्तों इसको खोल के देखते हैं कि कैसा अपना वायरलेस माउस निकलता है। दोस्तों खोलने में थोड़ी दिक्कत हो रही है, अभी देखते हैं। खोलते हुए खुल गया दोस्तों डब्बा। इसका वॉल खोलते हैं, क्योंकि सर इसलिए हम उसे सेफली खोल रहे हैं, क्योंकि पता नहीं प्रोडक्ट कैसा निकला, तो इसे वापस भी कर सकते हैं। तो देखिए दोस्तों ये हमारा माउस है, ये इसके साथ में 2 बैटरी, ये मैनुअल गाइड। तो इसका तो कोई पड़ता नहीं है। अब हम आपको दिखाते हैं माउस कि माउस कैसा है देखने में। तो दोस्तों ये देखिए, देखने में तो क्वालिटी बढ़िया है इसकी, प्लास्टिक भी इसकी बढ़िया है। और दोस्तों अब इसे यूज भी करके देखते हैं। तो दोस्तों इसकी बैटरी अभी खोल के देखते हैं। उसके बाद के साइड में दोस्तों इसका एडाप्टर भी रखा हुआ है। ये दोस्तों हमको बहुत अच्छा लगा कि एडाप्टर इसके अंदर ही लग जाता है, क्योंकि दोस्तों एडाप्टर खोने का बहुत चांस रहते हैं। तो इसकी बैटरी हम ओपन कर लेते हैं। तो देखते हैं अभी दोस्तों बैटरी ओपन नहीं हो रही, क्योंकि हार्ड प्लास्टिक से कवर हुआ है इसमें। तो दोस्तों बैटरी खोलने की कोशिश की, परंतु खुली नहीं। हमने थोड़ा वीडियो पॉज करके बैटरी को चाकू से खोल लिया है। तो इसमें बैटरी भी डालते हैं और बैटरी डाल के इसमें देखते हैं कि कैसा माउस करता है। क्योंकि दोस्तों अभी तो मुश्किल ही ये चलेगा, क्योंकि उसमें दे रखा था कि ये ऑटो कनेक्ट होकर चलेगा, ऑन ऑफ वाला इसमें स्विच भी नहीं है। तो देखते हैं इसका दोस्तों हमने अडाप्टर भी निकाल लिया है, और इसका फिर ये बैटरी कवर बंद कर देते हैं। देखते हैं के बाद दोस्तों ये अभी तो चालू नहीं हुआ है, क्योंकि हमें पता है ये। तो दोस्तों हम सिर्फ आपके लिए देखने के लिए लाए हैं दोस्तों, इसको टेस्ट करने के लिए। क्योंकि आप लोग कहेंगे दोस्तों ये चालू नहीं करके दिखाया, पता नहीं कैसा होगा ये वो। दोस्तों आप देख सकते हैं हमने अपना लैपटॉप ऑन किया है, इसमें ये देखिए एडाप्टर लगा हुआ है। और आपको अभी हम दिखाते हैं कि कैसे काम करता है। दोस्तों अभी हम आपको थोड़ा विंडो ऑन हो रही है, तभी थोड़ा लोड ले रहा है। अभी हम आपको दिखाते हैं कि कैसे काम करता है ये। दोस्तों हम आपको माउस दिखा रहे हैं, थोड़ा कैमरा, ये देखिए दोस्तों माउस काम कर रहा है। प्लीज़ वेट यार, या देखिए हम दिखाना चाहेंगे। थोड़ी स्क्रीन में ब्राइटनेस की वजह से एरो आपको नहीं दिख रहा होगा, लेकिन दोस्तों आप देख सकते हैं कि हल्का। दोस्तों आपने देखा हमारा माउस पूरी तरीके से काम कर रहा है। तो दोस्तों हम आपसे यही कहना चाहेंगे दोस्तों, अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक करें, और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और शेयर भी करें, क्योंकि दूसरे लोग ख़रीदना चाहें तो वो भी खरीद